हेलो दोस्तों, तो आज की इस वीडियो में हम बताने वाले हैं कि आप अपने घर पे ही कोई सा भी कंपनी का नेकबैंड को कैसे बना सकते हो। तो देखिए मेरे पास ये नेकबैंड है और इसमें प्रॉब्लम ये है कि एक तरफ आवाज़ अच्छा आ रहा है और दूसरा तरफ आवाज़ ही नहीं आ रहा है। मतलब एक तरफ अच्छे से बज रहा है लेकिन दूसरे वाले में अच्छे से नहीं बज रहा। मतलब यहाँ पे थोड़ा सा इस तरह से टानने के बाद, इस तरह से खींचने के बाद तब ये कभी कभी बजता है और कभी कभी छोड़ देता है। और ये मेरा ये ब्लूटूथ देख सकते हैं अभी ये ऑन है, मतलब चार्जिंग लगाने पे लाइट भी जलता है और सारा कुछ वर्क कर रहा है। लेकिन ये प्रॉब्लम सिर्फ एक ही तरफ का है। देख सकते हैं ये मेरा तार भी एकदम सही है, कहीं पे टूटा हुआ नहीं है, लेकिन पता ही नहीं चल रहा कि क्या हुआ इसको। अभी इसको ऐसे करेंगे या ऐसे करेंगे तो कभी कभी बजता है और कभी कभी नहीं भी बजता है। तो चलिए इसको घर पे ही कैसे ठीक करना है आप लोगों को भी बताते हैं। तो देखिए यहाँ पे सबसे पहले जिस वाले पार्ट में आपका ख़राब है, मतलब मेरा तो ये ख़राब है, अगर आपका इधर ख़राब हुआ तो आपको ये वाला खोल लेना है। देखिए दो रहता है, तो जिस तरफ आपका ख़राब है वो इस तरफ खोलना है। तो खोलने के लिए पतला कोई चीज़ भी लेना है आपको या फिर नाखून की मदद से यहाँ पे खोलना है आराम से। देख सकते हैं यहाँ पे हर ब्लूटूथ खुलता है, बस थोड़ा सा प्रोसेस सभी का अलग अलग होता है। तो आप देख लीजिएगा कि आपका वाला कैसे खुलता है। तो देखिए हम नाखून की मदद से यहाँ से खोल लिए और देखिए देखने में तो ये बहुत ही अच्छा है, मतलब कहीं पे टूटा फूटा भी नहीं है। तो देख सकते हैं क्या होता है, अभी आप लोगों को बताते हैं। यहाँ से इसको निकालना है और देखिए ये वायर है और ये वायर का देख सकते हैं अभी करना ये है कि इसको खींचना है यहाँ से। तो अभी इसको देख सकते हैं हम खींच रहे हैं और देखिए वायर अंदर से निकल चुका है। तो आपको दिखेगा कि देख सकते हैं इसका वायर अंदर से कटा हुआ है, एकदम थोड़ा थोड़ा सा पे लगा हुआ है। देखिए आप लोगों को एकदम दिखाते हैं नज़दीक से, देखिए क्या हुआ है। मतलब कि एक ही जगह पे मुड़ते मुड़ते ये देख सकते हैं अंदर वाला वायर पूरा तरह से यहाँ पे कट हो चुका है और बाहर से तो कुछ पता ही नहीं चल रहा था कि अंदर कुछ हुआ है अभी नहीं। इसको कैंची की मदद से यहाँ से काट लेते हैं, ऐसे भी अंदर से टूटा हुआ है। तो देखिए ये कट चुका है। अभी इसके वायर को हम लोगों को छीलना है क्योंकि देखिए यहाँ पे पेंट लगा हुआ है और इसको अभी छीलने के लिए हम लोग माचिस का उपयोग करेंगे। क्योंकि देखिए इसमें बहुत पतला तार लगा हुआ है और इसमें थोड़ा सा भी अगर जोर लगेगा तो ये टूट जाएगा। तो इसलिए अभी माचिस को यहाँ पे जलाना है और देख सकते हैं दोनों तरफ यहाँ पे थोड़ा थोड़ा इस तरह से जला देना है। और देखिए यहाँ पे ऊपर वाला पेंट जल चुका है, तो देखिए दूसरी तरफ भी जला लेते हैं यहाँ पे ताकि इसका पेंट ऊपर वाला निकल जाए और तार आसानी से छिल जाए। अभी यहाँ पे कैंची की मदद से इस तरह से यहाँ पे इसको चमका लेना है क्योंकि माचिस जलाने की वजह से यहाँ पे ब्लैक हो चुका है ऊपर वाला। तो ऐसे इसको छुड़ा लेना है ब्लैक वाला, दोनों वायर में यहाँ पे इस तरह से करके छुड़ा लेना है जो भी ब्लैक ब्लैक लगा हुआ है। और देखिए अभी ये चमकने लगा। अभी जो वायर जैसे जुड़ा हुआ था, जैसे कि देखिए यहाँ पे रेड वाले रेड में जोड़ना है और जो गोल्डन टाइप के है उसको गोल्डन में ही जोड़ लेना है। तो देख सकते हैं अगर आप उल्टा भी जोड़ दोगे तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा क्योंकि स्पीकर में उल्टा और सीधा नहीं होता। अगर आप उल्टा भी जोड़ दोगे तब भी बजेगा और सीधा भी जोड़ोगे तब भी बजेगा। तो हम यहाँ पे रेड रेड में और गोल्डन गोल्डन में जोड़ लेते हैं। तो देख सकते हैं अभी यहाँ पे मेरा जुड़ चुका है शायद। तो अभी क्या करना है, यहाँ पे एक टेप लगा देना है। तो मेरे पास तो अभी टेप है नहीं, अगर आपके पास हो तो यहाँ पे टेप लगा दें क्योंकि अगर दोनों एक दूसरे में चिपक जाएगा तो फिर आवाज़ करना बंद कर देगा। तो देखिए इस तरह से अच्छे से यहाँ पे ऐंठ देना है और ऐंठने के बाद इसको चेक ज़रूर करना है कि बज रहा है या फिर नहीं। अगर नहीं बजता तो फिर आपको देख लेना है कि सही से अटैच हुआ है। अगर फिर भी नहीं बज रहा तो आपको एक बार ये भी चेक कर लेना है क्योंकि ये भी बहुत सारा ख़राब हो जाता है कभी कभी मेरा देखिए यहाँ से प्रॉब्लम आया, कभी किसी के यहाँ से भी प्रॉब्लम आता है, मतलब यहाँ से भी अंदर अंदर टूट जाता है। तो वो आपको देखना है कि मेरा ईयरफोन में यहाँ से प्रॉब्लम है या फिर यहाँ से, आपको जैसा लगे आपको वैसा करना है। अगर ये पूरा ही ख़राब है, पूरा वायर ही ख़राब है, तब आपको क्या करना है कि मार्केट से मोबाइल दुकान में जाना है और 50-60 रुपये का ईयरफोन लेना है और ईयरफोन का जो वायर होता है ना उसको काट कर डायरेक्ट आप इसमें जोड़ दीजिएगा। जैसे अभी जोड़े ना वैसे इसमें डायरेक्ट जोड़ लेना है, आपका वो भी बहुत अच्छे से वर्क करेगा। हमने वैसे भी बहुत सारे ब्लूटूथ को ठीक किया है। तो अभी इसको बैठा लेते हैं जैसे इसमें सेट किया हुआ था। तो बैटरी के नीचे देखिए वायर करना है या फिर ऊपर भी कर सकते हैं। और देखिए मेरे पास टेप नहीं था तो हम ऐसे ही इसको अभी डाल रहे हैं, बाद में इसको टेप लगा देंगे और दोनों को अलग रखना है ताकि एक दूसरे में चिपके ना। और ये बैटरी को लगा देना है
और ये वाले को इस तरह से एडजस्ट करके बैठा देना है और फिर ऊपर से आपको इसका कैप ऐसे लगा देना है। कैप में देख सकते हैं लॉक होता है, वो आपको देखकर बैठा देना है। जैसा कि देखिए यहाँ पे ये बैठ चुका है। तो अभी यहाँ पे ऑन करेंगे तो देखिए यहाँ पे लाइट जलेगा और ये मेरा ब्लूटूथ देख लेते हैं आवाज़। तो आवाज़ तो आ रहा है, मतलब ऑन होने के बाद जो आवाज़ आता है इसमें आने लगा, मतलब मेरा ब्लूटूथ बन चुका है। अगर आपका भी ब्लूटूथ बन गया, कुछ जानने को मिला, वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।